बोट का एयरडॉप 331 मॉडल है। ये देखिए मॉडल 331। एक साइड से ऐसा दिखेगा, दूसरी साइड से ऐसा। बॉक्स खोलेंगे ये निकलेगा मैनुअल, वायर, बड्स और ये प्रोडक्ट है। ये देखिए मैट फिनिश का प्रोडक्ट है। और ये देखिए खोलेंगे तो ये प्रोडक्ट निकलेगा। ये देखिए ये बोट की यहाँ पे ब्रांडिंग आएगी। रेड कलर मिलेगा, रेड एंड ब्लू। जैसे ये ब्लू है वैसे ही रेड मिलेगा, किसी को चाहिए बता सकता है।